करो भाई, सड़क तो वैसी ही है गाड़ी अभी भाई। फ्लक्चुएशन तो वैसी ही हो रही है जैसी थी पहले भी। वो बोल रहे थे कि चली गई है। बाकी करता हूँ कॉल। प्रॉब्लम तो सॉल्व हुई नहीं है गाड़ी की। बाकी चल रहे हैं अभी शोरूम, चलते हैं भैया से मिलाते हैं। गाड़ी हो चुकी है हमारी स्टार्ट, अभी निकलते हैं यहाँ से फटाफट। बाकी चलते हैं। मैं बाय करूँगा भाई, वहाँ पे पार्क करेंगे ट्रक और मैं भी निकलता हूँ। मैंने भी गाड़ियाँ गुड़ियाँ वॉश करवानी है। गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका मेरे एक न्यू व्लॉग में। तो आज हम काफ़ी दिनों के बाद इस चैनल पे व्लॉग शूट कर रहा हूँ। तो इससे ऑटोमोबाइल और ट्रैवल से रिलेटेड ही व्लॉग आने वाले हैं। बाकी चलिए चलते हैं फटाफट अपने शोरूम। मेरी गाड़ी 3 दिन से ख़राब पड़ी हुई है शोरूम में, तो चलते हैं शोरूम और देखते हैं गाड़ी का क्या सीन है। बाकी फिर गाड़ी गुड़ी भी वॉश करवाते हैं। और ये है मेरा रियो, शरारती है बहुत ज़्यादा। गुड मॉर्निंग रियो। चलते हैं भाई, मिलते हैं फिर शाम को ना, ठीक है। हम पहुंच गए अपनी छोटी गाड़ी के पास। अभी करते हैं इसको स्टार्ट। जय हो गणपति महाराज। गाड़ी हो चुकी है हमारी स्टार्ट, अभी निकलते हैं यहाँ से फटाफट। बाकी चलते हैं, दोस्त भी वेट कर रहा है। बाकी शोरूम चलते हैं फटाफट, फिर मिलते हैं अपनी दूसरी गाड़ी की। सो गाइज फाइनली हमें गाड़ी तो मिल गई है, बट प्रॉब्लम शायद मेरे को अभी लगता नहीं है कंट्रोल में आई है, क्योंकि फ्लक्चुएट तो भाई अभी भी कर ही रही है, देखो वाला। बाकी अभी थे हम भाई, फ्लक्चुएशन तो वैसी ही हो रही है जैसी थी पहले भी। वो बोल रहे थे कि चली। बाकी भाई करता हूँ कॉल वाला शोरूम में, क्या सीन है अभी इसका दोबारा पूछता हूँ। बाकी बाहर से बताता हूँ, इंजन वगैरह खोल के देखते हैं वाला क्या सीन किया हो इन्होंने। बाकी फिर निकलते हैं भाई अपने शॉप की तरफ। मैंने अपनी गाड़ी भी करो भाई, सड़क तो वैसी ही है गाड़ी अभी। बाकी हम थे 2 लाइन पे भाई पूरे थे। गुड मॉर्निंग। आपकी गाड़ी तो भाई वैसे ही लग रही है, अभी कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं है। बाकी बताता हूँ, प्रॉब्लम तो सॉल्व हुई नहीं है गाड़ी की। बाकी चल रहे हैं अभी शोरूम, चलते हैं भैया से मिलाता हूँ। फिर वहाँ देखते हैं मतलब क्या सीन है गाड़ी में, क्यों हो रही है दोबारा से फ्लक्चुएशन है। चलो चलते हैं शोरूम। सो भाई फाइनली हम बाइक के ट्रक के पास पहुँच चुके हैं। आज कर रहे हैं ट्रक स्टार्ट, देखते हैं बड़ी गाड़ी कैसे होती है स्टार्ट। आज बड़ी गाड़ी देखते हैं कैसे होती है स्टार्ट। बड़ी गाड़ी कैसे स्टार्ट होती है लगेगा आपको पता थोड़ी है। देखते हैं भाई, आज रॉकी भाई के ट्रक करवाते हैं स्टार्ट। ये देखो भाई स्टार्ट हो चुका है ट्रक। काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थे अपने ट्रक स्टार्ट करने में अभी, पर ये डर रहे थे कि कैसे फर्स्ट टाइम मैं बाइक के ट्रक में बैठा हूँ। सेकंड टाइम बैठा हूँ बाइक के ट्रक में। और हाँ, तो स्टीयरिंग पे आ गया हूँ भाई बाइक के ट्रक के। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बाइक काम कर रहे हैं, कुछ साफ़ सफाई कर रहे हैं। बस अभी निकल जाएंगे। बाइक को मैं भी बाय करूँगा भाई, वहाँ पे पार्क करेंगे ट्रक और मैं भी निकलता हूँ। मैंने भी गाड़ियाँ गुड़ियाँ वॉश करवानी है अभी। बाकी फिर निकलते हैं गाइस, बाय बाय। रॉकी भाई को करते हैं बाय बाय। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ। भाई ज़्यादा लेट हो गए थे, तो लेट पहुंचे थे। और आज इस वीडियो का एंड कर रहा हूं। तो प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, जितना ज़्यादा हो सके गाइस शेयर करें वीडियो। मिलते हैं किसी अच्छी वीडियो के साथ। सी यू गाइस।